दोस्तों अगर आपके फ़ोन के भी जो ये स्पीकर हैं, इस स्पीकर से काफ़ी कम आवाज़ आती है या फिर दोस्तों आपके स्पीकर से फटी फटी आवाज़ आती है, बहुत बेकार सी आवाज़ आती है, तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको आपके फ़ोन की एक ऐसी ट्रिक बताएंगे जिसकी मदद से दोस्तों आप अपने फ़ोन की वॉल्यूम से लेकर जितनी भी दिक्कत हैं, फिर चाहे आपके फ़ोन की आवाज़ धीमी है, स्पीकर से कम आवाज़ आती है, फटी हुई आवाज़ आती है, इन सभी प्रॉब्लम्स को दूर कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको इस वीडियो को पूरा अच्छे से ध्यान से एंड तक देखना होगा। उसके बाद दोस्तों स्पीकर से संबंधित 100% प्रॉब्लम दूर हो जाएगी और आपके फ़ोन की आवाज़ बिल्कुल साउंड जैसी हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आप लोग यहाँ पर इस बटन को प्रेस करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। उसके बाद सब्सक्राइब वाले बटन को प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही इस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। अब इतना करने के बाद दोस्तों आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जाना और कमेंट बॉक्स में आपको एक अच्छी सी कमेंट लिख देनी है, आपको नाइस वीडियो लिख के सेंड कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको बैक आना है और बैक आने के बाद इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना है। आप जैसे इतना कुछ कर लेते हैं, चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों फ़ोन के स्पीकर की वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए, ठीक करने के लिए आपको 3 सेटिंग करनी है। तो सबसे पहली सेटिंग करने के लिए आपको कोई सा भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है, चाहे आप क्रोम ब्राउज़र ओपन करते हैं, कोई भी ओपन करते हो, और अपना गूगल ओपन कर लेना है। अब दोस्तों आप जैसे गूगल में आएंगे तो आपको यहाँ पर जो है गूगल में आना और सर्च कर लेना फिक्स माई स्पीकर। अब दोस्तों यहाँ पर आपको फर्स्ट नंबर वाली वेबसाइट जो है लिंक ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको फिक्स माई स्पीकर का ऑप्शन दिखाई देगा, तो इस पर आपको टैप कर देना है। अब दोस्तों आप जैसे ही टैप करेंगे तो आपके स्पीकर में एक ब्लोअर एक्टिवेट हो जाएगा और यहाँ पर वो क्या करेगा दोस्तों कि आपको अपना वॉल्यूम फुल पर रखना है। अब इससे दोस्तों क्या होगा कि आपके फ़ोन के स्पीकर में जो फटी हुई आवाज़ आती थी, कम आवाज़ आती हुई, तो अगर आपके स्पीकर में धूल, कचरा, डस्ट, पानी वगैरह जमा है तो वो सब दोस्तों बिल्कुल साफ़ कर देगा और आपका स्पीकर जो है बिल्कुल नए जैसा हो जाएगा। तो ये पहली ट्रिक दोस्तों आपको करनी है। इससे दोस्तों आपके स्पीकर की फटी हुई आवाज़ जो है बिल्कुल सही हो जाएगी। अब दोस्तों आपको सेकेंड सेटिंग करनी है। तो सेकेंड सेटिंग करने के लिए आपको सिंपली अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाएंगे तो आपको थोड़ा सा नीचे आना और नीचे यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी की सेटिंग मिलेगी जो हर एक फ़ोन में होती है। किसी फ़ोन में अंदर सेटिंग होती है एडिशनल सेटिंग में या एडवांस सेटिंग में, तो कुल मिलाकर आपको इस एक्सेसिबिलिटी की सेटिंग को ढूंढ लेना है। अब यहाँ पर आप जैसे आएँगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा हेयरिंग इन्हेंसमेंट के नाम से। तो अब दोस्तों आपको इसे ओपन करना है। दोस्तों आप जैसे इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा मोनो ऑडियो। अब दोस्तों इससे क्या होगा कि आपको इसे बंद होगी बाय डिफ़ॉल्ट, तो इसे सबसे पहले तो आपको ऑन कर लेना है। अब दोस्तों इससे ऑन करने से क्या होगा कि यहाँ पर आप देखते हैं लिखा है प्ले द सेम साउंड आउट ऑफ बोथ स्पीकर्स। अब दोस्तों इससे आपके फ़ोन के दोनों स्पीकर से सेम साउंड आएगा, तो आपके फ़ोन की आवाज़ जो है वो काफ़ी ज़्यादा पहले से कई गुना बढ़ जाएगी। तो ये दोस्तों दूसरी सेटिंग करनी है। और अब दोस्तों लास्ट में आपको थर्ड नंबर की सेटिंग करनी है। तो थर्ड नंबर की सेटिंग करने के लिए आपको अपने फ़ोन में एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। एप्लीकेशन का नाम क्या, कैसे डाउनलोड करना है, ये मैं आपको बाद में बताऊंगा। सबसे पहले दोस्तों आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। अब दोस्तों ये एप्लीकेशन पूरे फ़ोन में ओपन नहीं होगा, सिर्फ नीचे ही ओपन होगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो इस पर आपको टैप करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको सेटिंग में जाना है। अब यहाँ पर दोस्तों पहले दोनों वाले ऑप्शन आपके फ़ोन में टिक होंगे, अगर नहीं टिक हैं, आपके अनटिक हैं, तो आपको इन दोनों को टिक कर देना। ओके, उसके बाद मैक्सिमम अलाउड बूस्ट का ऑप्शन दिखाई देगा सबसे नीचे, तो इस पर आपको टैप करना है और यहाँ पर दोस्तों अगर आपका 60-70% पर सेट है तो उसे आपको सबसे पहले 50% पर सेट करना है। ध्यान रखना दोस्तों, ऐसे तो आप 100% तक कर सकते हैं, लेकिन आपको 50% पर ही करना है पहले। इससे क्या फ़ायदा होगा मैं भी आपको आगे बताता हूँ। फिर आपको बैक आना है। अब बैक आएंगे तो यहाँ से
ये तो आपका वॉल्यूम हो गया जो आपका फुल है, यहाँ से भी आपका वॉल्यूम फुल है, यहाँ पर भी आपको फुल कर लेना है। लेकिन अब मेन सेटिंग यहाँ पर है बूस्ट की। अब इससे दोस्तों आपको अपना स्पीकर की आवाज़ बढ़ानी है, तो सबसे पहले आपको 10% जो है दोस्तों बढ़ाना है इस तरीके से। अब आप यहाँ से जो है आपको 10% बढ़ाना है, फिर आपको बैक आना, कोई यूट्यूब पर वीडियो प्ले करना है, कोई भी गाना प्ले करके देखना है कि आपकी आवाज़ जो है कितना बढ़ी। तो इससे 10% करेंगे तो 100% आपका वॉल्यूम बूस्ट हो जाएगा। फिर इस तरीके से आपको 20% बढ़ा के देखना है, उसके बाद 30%, 40%, 50%। अब जितना ज़्यादा चाहे दोस्तों आप उतना ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। तो 50% यहाँ पर मैक्सिमम मैंने सेट किया है, तो आपको 50% कर देना है। अब दोस्तों 99% लोगों में 50% में ही स्पीकर का वॉल्यूम काफ़ी तेज़ हो जाता है। लेकिन अगर फिर भी आपको नहीं लगता है कि हमारा स्पीकर और तेज़ होना चाहिए, तब दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको सेटिंग में जाना और यहाँ पर सेटिंग में जाएंगे और यहाँ पर अब आपको 60, 70, 80 जितना चाहे उतना बढ़ा सकते हैं। तो बस दोस्तों इतनी सेटिंग करनी, उसके बाद गारंटी के साथ दोस्तों आपके फ़ोन के जो स्पीकर हैं उसकी आवाज़ जो है काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो जाएगी। अब अगर बात करें इस एप्लीकेशन की, तो इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आपको अपना प्ले स्टोर ओपन करना है और प्ले स्टोर में आपको सर्च करना है वॉल्यूम बूस्टर। तो ये एप्लीकेशन है दोस्तों, इसे आपको डाउनलोड कर लेना है, काफ़ी कमाल की एप्लीकेशन है। तो दोस्तों यही था इस वीडियो में। वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।